अब से 26 बच्चों की बताते चले कि मौत के मामले में डॉक्टर प्रवीण सोनी सहित 4 आरोपियों को जो जमानत है वो खारिज कर दी गई है। हाईकोर्ट ने मामले की गंभीरता के मद्देनजर जमानत ठुकराई है और आरोपी डॉक्टर ने सरकारी निर्देशों का पालन नहीं किया, हाईकोर्ट की तरफ से कहा गया। तो 5 अक्टूबर को हुई थी डॉक्टर प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी के बाद से छिंदवाड़ा जेल में बंद है आरोपी। तो बड़ी जानकारी जबलपुर से है। जहरीले कफ सिरप से 26 बच्चों की मौत का मामला, डॉक्टर प्रवीण सोनी सहित 4 आरोपियों की जमानत खारिज। तो हाईकोर्ट ने मामले की गंभीरता के मद्देनजर ठुकराई जमानत। आरोपी डॉक्टर ने नहीं किया सरकारी निर्देशों का पालन, हाईकोर्ट ने कहा। तो वहीं 5 अक्टूबर को डॉक्टर प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी हुई थी। गिरफ्तारी के बाद से छिंदवाड़ा जेल में बंद है आरोपी। वहीं सरकारी वकील C.K. तिवारी ने हाईकोर्ट के फैसले पर क्या कहा, आइए आपको सुनाते हैं। बेल एप्लीकेशन फाइल थी डॉक्टर प्रवीण सोनी के द्वारा, तो उसमें माननीय न्यायालय ने उसकी पिटीशन उसके आवेदन को खारिज करते हुए उसमें डिटेल्ड ऑर्डर पास किया। उसमें माननीय न्यायालय ने ये पाया कि डॉक्टर को सारी जानकारी थी। महत्वपूर्ण ये है कि इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का एक नियम था। सेंट्रल गवर्नमेंट के नियम के अनुसार फिक्स डोज कॉम्बिनेशन जो होता है उसके अनुसार ही दवा दी जा सकती है, बट डॉक्टर प्रवीण सोनी द्वारा उसका जो फिक्स डोज कॉम्बिनेशन दवा होती है, दवा का की जो मात्रा होती है जो 4 साल से छोटे बच्चों को नहीं दी जा सकती, उसको पालन नहीं किया और जो बच्चों को दवा दी गई वो दवा गंभीर बीमारी के लिए थी, लेकिन वो दवा के कारण बच्चों की मौत हुई, उससे किडनी खराब हुई। दूसरी चीज़ माननीय न्यायालय ने उसमें ये भी पाया कि वरिष्ठ डॉक्टर की सलाह भी, नागपुर के डॉक्टर हैं उनकी सलाह भी थी। डॉक्टर ने सलाह दी थी कि आप ये दवा अभी मत दीजिए। और इसी पर ज्यादा जानकारी के साथ जबलपुर सहयोगी संजीव चौधरी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सीधा रुख करेंगे हमारे सहयोगी की ओर। संजीव जी, इस पूरे मामले पर अब हाईकोर्ट की तरफ से कड़ा रुख अपनाया गया और जमानत याचिका खारिज की। बिल्कुल, ये फैसला सुरक्षित रखा था जिसे आज घोषित कर दिया गया है और इसके हिसाब से डॉक्टर प्रवीण सोनी और 4 अन्य जिसमें उनकी पत्नी भी शामिल है, उसकी याचिका को जमानत याचिका को खारिज कर दिया है। अब प्रवीण सोनी के पास 2 विकल्प होंगे। एक तो वो किसी नए तथ्यों के साथ मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में पुनः हाईकोर्ट में याचिका दाखिल करे जमानत के लिए, या फिर सुप्रीम कोर्ट का दरवाजे खटखटाए। पर जो तथ्य सामने आए हैं वो बहुत गंभीर प्रकृति के हैं। एक तो ये बताया गया है कि 4 साल से छोटे बच्चों को जानबूझ के वो दवा दी गई है जो इनकी जानकारी में थी कि फिक्स डोज की जो दवाएं हैं वो छोटे बच्चों को नहीं दी जा सकती। और दूसरा सबसे गंभीर मामला ये है कि जब नागपुर के डॉक्टर ने व्यक्तिगत रूप से डॉक्टर प्रवीण सोनी को बताया कि जिस तरह की आप इलाज कर रहे हैं उससे बच्चों की किडनी फेल हो रही है, उसके बाद भी डॉक्टर प्रवीण सोनी ने कोई संज्ञान नहीं लिया और लगातार बच्चों को दवा देते रहे, जिससे 26 बच्चों की मौत हो गई। इन दोनों मुद्दों पर हाईकोर्ट ने कड़ा रुख अपनाया है और सभी की याचिका खारिज कर दी। एक बात और हाईकोर्ट ने अपने संज्ञान में ली है कि चूंकि इन्हें कमीशन मिलता था, जो दवा आती थी वो इन्हीं की मेडिकल स्टोर से बेची जाती थी। वो भी एक गंभीर बात है कि पैसों के लिए वो लगातार दवा लिखते रहे हैं। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने आज सभी आरोपियों की याचिका जमानत की अर्जी खारिज कर। बिल्कुल, अब अगला रुख क्या देखने को मिल सकता है संजीव जी? अगले रुख में या तो कुछ नए तथ्यों के साथ डॉक्टर प्रवीण सोनी और सभी अन्य आरोपी जो हैं वो मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में कुछ दिनों बाद पुनः याचिका दायर करेंगे, या फिर अब उनके पास सुप्रीम कोर्ट जाने का विकल्प होगा। तो ये देखना होगा कि चूंकि मध्य प्रदेश में यदि ऐसे कोई नई जानकारियां ये लेके कोर्ट जाते हैं जो पहले नहीं रखी गई थी, उन पर कोर्ट विचार करेगा, अन्यथा इन्हें सुप्रीम कोर्ट जाना। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया संजीव जी तमाम जानकारी देने के लिए। अब देखना होगा आगे और क्या कुछ कदम उठाया जाएगा और फिलहाल इस पर हाईकोर्ट की तरफ से कड़ा रुख अपनाया गया। खबरों में आगे बढ़ेंगे। विदिशा से इसी बीच बड़ी जानकारी, बिना अनुमति रैली धरना प्रदर्शन पर बैन लगाया गया है। तो बिना अनुमति रैली प्रदर्शन तो होगी कार्रवाई। कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए ऐलान किया गया। ट्रैफिक व्यवस्था को लेकर निर्णय लिया गया है। सभी को लेनी होगी प्रशासन से अनुमति। थाना प्रभारी एसडीएम को निगरानी के निर्देश दिए गए हैं। विदिशा से बड़ी जानकारी दे रहे हैं। बिना अनुमति रैली धरना प्रदर्शन पर बैन, बिना अनुमति रैली प्रदर्शन तो होगी कार्रवाई। कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए ऐलान, तो ट्रैफिक व्यवस्था को लेकर निर्णय लिया गया। सभी को लेनी होगी प्रशासन से अनुमति। थाना प्रभारी एसडीएम को निगरानी के निर्देश दिए गए हैं।
अंबिकापुर से खबर, कर्मचारी के तबादले से काम ठप। कानूनगो शाखा के एक कर्मचारी का तबादला। पिछले 3 महीने से कार्यालय में नहीं हो रहा काम। बिना काम करवाए घर लौट रहे हजारों ग्रामीण। करीब 300 से ज्यादा नकल संबंधी आवेदन। कार्यालय में अब नहीं ली जा रही शिकायत। तहसीलदार ने मामले की पुष्टि की है। बड़ी खबर, अंबिकापुर से कर्मचारी के तबादले से काम ठप है तो कानूनगो शाखा के एक कर्मचारी का तबादला करा दिया गया। पिछले 3 महीने से कार्यालय में काम नहीं हो रहा है। बिना काम करवाए घर लौट रहे हजारों ग्रामीण। तो करीब 300 से ज्यादा नकल संबंधी आवेदन है। उधर कार्यालय में अब शिकायत भी नहीं ली जा रही है। तहसीलदार ने मामले की पुष्टि की है। शाखा में जो पहले नकल निकालता था, जो प्यून था, उसको जिला कार्यालय में आदेश कर दिया गया है। तो उस संबंध में कलेक्टर साहब को ही अवगत कराया गया है, एसडीएम साहब को ही अवगत कराया गया है। तो यहाँ पर वैकल्पिक व्यवस्था के तौर पर किसी को अटैच करेंगे, तब जाके हमारा ये जो नकल वाला काम है ये सही से हो पाएगा।